नमस्ते। तूफान के हालात हैं, ना किसी सफर में रहो, पंछियों से गुजारिश है अपने ही शजर में रहो। ईद के चांद हो अपने ही घर वालों के लिए, ये उनकी खुशकिस्मती है, उनकी ही नजर में रहो। माना बंजारों की तरह घूमे हो डगर डगर, वक्त का तकाजा है अपने ही शहर में रहो। तुमने खाक छानी है हर गली चौबारे की, थोड़े दिन की तो बात है अपने ही घर में रहो। दोस्तों, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, मौजूदा हालात में जो भी चल रहा है, किसी भी वजह से, किसी भी बोरियत से, गुस्से से, रेस्टलेसनेस से, घर से बाहर मत निकलिए। जो हो रहा है वो खतरनाक है, आपकी लापरवाही बहुत लोगों को नुकसान पहुंचा सकती है, आपको, आपके घर वालों को और पूरे देश को, पूरी दुनिया को। स्टे एट होम। Well, I feel this quarantine time has kind of given all of us a lot of time to do the things that we didn't have the time for. You know what I mean? We always have the time. We just have to make time. And it's kind of got me back to writing poetry, which I used to, but not very often. And after a very long time, I've written something in Hindi and just a few lines, which I thought I'll share with you all. So it goes like, Bhag raha hai tu. जैसे वक्त से आगे निकल जाएगा, भीड़ में गुम होकर भी खुद को तन्हा ही पाएगा, तो थम जा, ठहर जा, मेरी परवाह किए बिना खुशियां खरीदने में लगा है, याद रख लकीरें तेरे हाथों में है, पर मुझसे भी जुड़ाई धागा है, कुदरत हूं मैं, कर मैं लड़खड़ाई तो ये धागा भी टूट जाएगा, हवा पानी मिट्टी के बिना तो कैसे जिंदा रह पाएगा, तो थम जा, ठहर जा। Well, I really hope it made sense to you the way it did to me, because I've been thinking that हम अपनी अपनी लाइफ में इतना बिजी हैं, इतना तेज भाग रहे हैं, एक मीटिंग से दूसरी मीटिंग, एक गोल से दूसरे गोल, एंड वी आर ऑलवेज इन अ हरी, एंड वी फॉरगेट टू थिंक अबाउट व्हाट वी आर डूइंग टू आवर एनवायरमेंट, व्हाट वी आर डूइंग टू आवर मदर नेचर, एंड इट्स इम्पॉर्टेंट. And it's important to think about that. And abhi aisa lag raha hai jaise kisi ne pause button daba diya hai. Don't you think so? At least I feel that way. Well, I'm going to try and put my thoughts into words a lot more often and share it with you all. And till then, stay safe, stay at home, be responsible, thamja, thehr ja.